और मैं आज आपको दिखलाना चाहता हूँ iOS 5014 की अनबॉक्सिंग। चलिए हम वीडियो को देर ना करके इसे ओपन करते हैं। और अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। देखिए ये कुछ इस प्रकार है। हमारा फ्लिपकार्ट के वो लग रहे हैं, इस पर चिटे। चलो हम इसे काटते हैं। कैसे, वाओ कितना अच्छा मोबाइल है। मोबाइल का डिब्बा है। देखिए रैपर में लग के आया है। iOS 2 GB इसकी इंटरनल वो है रैम और 16 GB इसकी मेमोरी। देखिए इस पर कुछ टैब दे रखे हैं। इसके 18 इंच की GB है। इसमें डुअल सिम है। वाओ डुअल सिम, आजकल ऐसे मोबाइल कम मिलते हैं। चलिए हम इसे ओपन करते हैं। ओ वाओ, ये इसके कुछ बिल है हमारा इसका। देखिए बिल भी, वाओ कितना अच्छा मोबाइल है। चलिए हम इसे पहले उठाते हैं और इसके और चीज़ें देखते हैं। इसका कुछ यूज़र बुक्स हैं एंड वो हैं। आप इन्हें चलाने से पहले प्लीज़ पढ़ लें यूज़र बुक को, जिससे कि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल जाए। ये किस चीज़ का है? ये मुझे लग रहा है चार्जर की कंपनी वालों ने इसे चार्जर पे लगाया था, लेकिन ये चढ़ा हुआ नहीं है। चलिए हम इन डिब्बों में भी खोल के देखते हैं इनमें क्या है। वाओ चार्जर है। ये तो मुझे लग रहा है एडेप्टर है। मुझे लग रहा है इसका ही है, लेकिन ये कितना छोटा क्यों है? मुझे लगता है ये जो है ये लीड का होगा। वाओ 25G की इतनी लंबी वो। इस पर देखिए वायु की सॉकेट भी लग रहा है। कभी आप सोचे इससे डाटा केबल को कि ये हम पुरानी लाए हैं और पुराना अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, तो ये बिल्कुल असली है। देखिए इसका ये भी लिख रहा है इस पर वायु। ओके चलिए हम इन्हें हटाते हैं। अब मोबाइल खोलते हैं अपना। वाओ कितनी शाइनिंग कर रही है इसकी पीछे से डिस्प्ले। देखिए इसमें एक फिंगरप्रिंट है, कैमरा, 1 लाइट। चलिए हम इसे भी छुटाते हैं। वाओ ऑन हो गया ये। देखिए आप, इसमें कई वो फंक्शन है जो हमें खुलने के बाद पता चलेंगे इसमें, तो इसलिए हम थोड़ी देर वेट करें आप हमारी वीडियो को देखने के लिए। वाह मुझे इसकी ये अच्छी लगती है। इसमें मेरा फ़ोटो आ रहा है, कितना मस्त। देखिए दिख रहा है ना, बहुत शाइन कर रही है हमारे पीछे की। ओयो ये तो चल गया हमारा। ओके ये हमारा मोबाइल है। इसमें कुछ फंक्शन है, आपको इसे फंक्शन को करने पड़ेंगे ऑन। इसकी पहले ब्राइटनेस कम करें, इसमें कुछ दिख नहीं रहा। देखिए इसमें ऊपर क्लीन मास्टर खुला हुआ अपना आप आया। इसमें आपको कुछ सेटिंग करनी पड़ेंगी जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें आपको जाना है साउंड पर जाके आपको यहाँ इसकी रिंगटोन सुनाता हूँ मैं फ़ोन की। अच्छे ना फ्रेंड्स, और एडवांस में देखते हैं। आपको ये 4 और 5 चीज़ें हैं, इन्हें ऑन करना है, जिससे कि आपके कुछ क्लिक बैक करने पे या क्लिक करने पे आपके इस पर आवाज़ आए।
तो इसलिए देखिए, इन्हें सबको ऑन करके आपको वापस जाना है और आपको, चलिए हम इसका कैमरा दिखलाते हैं आपको। देखिए वाह, कितना अच्छा कैमरा है इसका, कितना बेहतरीन लग रहा है, आप देख सकते हैं। देखिए वाह, कितना अच्छा कैमरा है इसका। इसमें वीडियो का भी ऑप्शन है। चलिए मैं आपको एक वीडियो बना के दिखलाता हूँ। इसमें ऑफ भी कर सकते हैं, रोक सकते हैं यहीं से, ये और अच्छी खासियत है। चलिए मैं आपको एक अपना फ़ोटो खींच के दिखलाता हूँ। देखिए मैंने इसका फ़ोटो खींच दिया है सेल्फी में। तो आपका ये बहुत अच्छा आएगा, तो आपको गैलरी पे ऑलवेज करना है। देखिए कोई दिक्कत नहीं है, ये वीडियो बनी है, ये भी बहुत कूल है। लेकिन आपको ये अच्छा यूँ नहीं लग रहा होगा क्योंकि इसमें हमने ब्राइटनेस कम कर रखी है। क्योंकि अगर ब्राइटनेस तेज़ करेंगे तो हम जिस मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं वो साफ़ नहीं दिखेगी। आपको इसका और की कमीशन दिखलाते हैं। ये सारी चीज़ हैं, ये इसमें आप खुले हुए आएंगे, जैसे कि ड्यू, प्ले स्टोर, गूगल इंडिक, कीबोर्ड और ड्राइव, प्ले म्यूज़िक, प्ले मूवी, फोटो, गूगल और यूट्यूब मैप्स। आपको एक इसे खोलना पड़ेगा नेट स्पीड इंडिकेटर को। आप इसकी मदद से ऊपर नेट की स्पीड पता कर सकते हैं। देखिए आ गई, देखिए ये रही, देख तो रहे होंगे आपको ये रही, डाउन 00 kbs। चलिए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और ये मोबाइल ख़रीदना ना भूलें। ओके बाय।